The parade is now waiting for Vice Principal of this RTC, Sri Manish Kumar Rai, Senior Commandant, who will be arriving very shortly. Up is Bhagya Tathasundar Parade Ka Intijar Hai, केंद्र के वरिष्ठ कमांडर महोदय श्री मनीष कुमार राय का जो कुछ ही समय में हमारे बीच पधारने वाले हैं। आज की इस परेड आठ बजे से 10 बजे तक यह पार्टी लॉन्च परेड होगी, जिसमें सर्वप्रथम केंद्र के वरिष्ठ कमांडेंट महोदय का आगमन होगा। परेड द्वारा उन्हें सलामी दी जाएगी। तदुपरांत मुख्य अतिथि श्री दयाशंकर मध्य क्षेत्र भिलाई का आगमन एवं परेड द्वारा उनका अभिनंदन जनरल सैल्यूट से किया जाएगा। तत्पश्चात मुख्य अतिथि महोदय द्वारा परेड का निरीक्षण एवं राष्ट्रीय ध्वज टोली के आगमन के पश्चात परेड द्वारा शपथ ग्रहण की कार्रवाई की जाएगी। इसके अगले चरण में परेड द्वारा धीरे चाल एवं तेज चाल से मार्च पास्ट होगा। इसके बाद परेड समीक्षा क्रम में आगे आएगी एवं परेड द्वारा
जनरल सैल्यूट होगा। तत्पश्चात सीआईएसएफ सॉन्ग बजाया जाएगा। सभी सम्मानीय अधिकारियों एवं भद्रजनों से मेरा अनुरोध है कि सीआईएसएफ गान बजाए जाने के समय अपने स्थान पर खड़े होकर सीआईएसएफ गान का सम्मान करेंगे। इसके उपरांत वरिष्ठ कमांडेंट महोदय क्षेत्रीय प्रशिक्षण केंद्र भिलाई द्वारा कोर्स रिपोर्ट प्रस्तुत की जाएगी। पुरस्कार वितरण एवं मुख्य अतिथि महोदय के अभिभाषण के उपरांत परेड विसर्जित होगी। कार्यक्रम के अंतिम चरण में सीआईएसएफ की क्षमता एवं दक्षता को प्रदर्शित करने वाले डेमोन्स्ट्रेशन की प्रस्तुति होगी। जबकि पूरी परेड अपने स्थान पर आ चुकी है तो आइए मैं इस परेड में हिस्सा लेने वालों का सचिव परिचय करा दूं। आज के इस दीक्षांत परेड समारोह में कुल 247 आरक्षित प्रशिक्षणार्थी भाग ले रहे हैं जो 8 कंपनियों में विभक्त हैं। द परेड इज लेड बाय लेडीज कांस्टेबल ट्रेनमैन बाबा वर्षा and the parade twice is ladies constable tradesman Pallavi Singh। आज के इस परेड की परेड कमांडर हैं महिला आरक्षक ट्रेडमैन दावा वर्षा और परेड twice की कमान संभाली है महिला आरक्षक ट्रेडमैन पल्लवी सिंह। Starting from the extreme left of the saluting base is company number 1 which is led by constable tradesman Sumit Jadhav। कंपनी नंबर 2 की कमान संभाली है आरक्षक ट्रेडमैन जैन महेश्वरी ने। कंपनी नंबर 3 इज लेड बाय कांस्टेबल ट्रेडमैन राजलिंग। इसी बीच हमारे इस प्रशिक्षण केंद्र के वरिष्ठ कमांडेंट महोदय हमारे मध्य आ चुके हैं। Senior Commandant, CSF RTC Bhilai was born on 2nd July 1980 in the district of Mau in Uttar Pradesh. He completed his graduation in Bachelor in Arts from Lucknow University in year 2001. And soon he was selected as Assistant Commandant in CISS in 2005 through CAF examination 2004 conducted by UPSC. He underwent basic training at NISA Hyderabad from October 2006 to 2007 and completed it successfully. During his first posting as assistant commandant, he was entrusted with the responsibility to secure very sensitive unit of national importance, that is CISF unit SDSC Sriharikota, where he not only supervised the work as sector commander, but also his supervision played a key role in the providing impeccable security to the launch of Chandrayaan-1 PSLV C-11. Keeping in view of his outstanding capabilities and performance, he was given the responsibility to induct CISF at Infosys Bangalore, which is the first private sector unit where CISF was deployed, where he supervised the security as well as operational setup from July 2009 to December 2012. In his next posting as deputy commandant, he was posted in highly Naxal-infested area of Dantewada.
where his expertise in dealing with various subjects like security planning, land management, crime intelligence played an important role in curbing various crimes, for which he was awarded with the Home Minister Police Antarik Seva Padak for left-wing extremism. In April 2015, he was posted to CISF unit IOC Mathura as unit commander. On his promotion as commanding, he was posted to CISF unit ATPP Anpara in August 2015. In June 2019, he was promoted to rank of senior commandant and was posted to CISF unit as FSTTP Farakka. In addition to the above responsibility, he was also entrusted to perform duties of battalion commander for Kumbh Mela 2019 at Prayagraj, where in his active supervision and command, CISF was able to defuse stampede at 4 locations and secure the public from said stampedes. Also, there was a major fire incident at Digambar Akhada, which was immediately extinguished under his active supervision. The above act was well placed by local administration and he was awarded with the DG's commendation certificate by DGCISS. And for the same, he was also awarded with an appreciation certificate and Kumbh Seva Medal by Sri Yogi Adityanath, CM Uttar Pradesh, for his exemplary performance at Kumbh Mela 2019. His recognition for overall competency and dedication to duty, the officer was decorated with DGCISF commendation disc and certificate on the occasion of CDP 2024. Further, the officer has been posted to CISF RTC Bhilai from April 2014 as vice principal. In this period, he was also being entrusted with the responsibility to prepare for the celebration of CISF Day Parade 2024. Which, under his supervision, was organized in a very befitting manner. His efforts and keen interest in the successful conduct of CDP 2024 at this RTC was highly appreciated by all, for which he was awarded with DG Commendation Certificate for the preparation. अपनी बुनियादी प्रशिक्षण के बाद आज पूरे आत्मविश्वास के साथ ये बल सदस्य एक शानदार परेड के प्रदर्शन करने के लिए आपके सामने प्रस्तुत है। दुर्ग प्राचीर पर प्रहरी के रूप में सदर खड़े प्रथम एवं द्वितीय बैच के आरक्षक बेसमैन बुनियादी प्रशिक्षण कोर्स के प्रशिक्षणार्थी इस दीक्षांत परेड समारोह में इन प्रशिक्षणार्थियों के माता पिता अभिभावक तथा अन्य परिजन भी उपस्थित हैं, जो अपने इन होनहारों को देखकर
गर्वित हर्षित एवं उल्लसित हैं, क्योंकि इन्हीं की अथक परिश्रम तथा सही मार्गदर्शन के फलस्वरूप ही आज ये प्रशिक्षण पहुँचे हैं। किसी भी माता पिता के लिए उनकी संतान आंखों का तारा होती है। ये नौजवान भी अपने माता पिता की आंखों के तारे हैं, जो अब तैयार हैं देश की सेवा करने के लिए। इनका श्रेय जाता है सर्वप्रथम इनके परिजनों को और उसके पश्चात इस प्रशिक्षण केंद्र के प्रशिक्षकों को। आज हमारे लिए ये बहुत ही गर्व और खुशी की बात है कि इस शिक्षा परिषद समारोह में हमारे देश की कई गणमान्य अतिथि मौजूद हैं। विरोधी ध्वनि इस बात का संकेत है कि मुख्य अतिथि महोदय केंद्र के प्रांगण में पधार चुके हैं। आज के इस भव्य कार्यक्रम के मुख्य अतिथि श्री दयाशंकर उप महानिरीक्षक मध्य क्षेत्र भिलाई हमारे पधार चुके हैं। स्वागत द्वार पर मुख्य अतिथि महोदय की आगवानी केंद्र के वरिष्ठ कमांडेंट महोदय तथा केंद्र के अन्य वरिष्ठ अधिकारियों द्वारा की गई है। मुख्य अतिथि महोदय का स्वागत एवं अभिनंदन जनरल सल्यूट से किया गया। इसी के साथ परेड कमांडर महिला आरक्षक बेसमैन बाबा वर्षा परेड की बोल देने हेतु चुस्ते सजे हुए कदमों से सलामी मंच की ओर आगे बढ़ते हुए परेड कमांडर ने मुख्य अतिथि महोदय से परेड निरीक्षण का अनुरोध किया, जिसे सहर्ष से स्वीकार करते हुए मुख्य अतिथि महोदय निरीक्षण वाहन में सवार हुए। उनके साथ है श्री मनीष कुमार राय वरिष्ठ कमांडर तथा आज की इस भव्य परेड की परेड कमांडर महिला आरक्षक बाबा वर्षा। निरीक्षण वाहन इस समय दर्शक दीर्घा के सामने से होकर गुजरता हुआ, जहां दर्शकों द्वारा मुख्य अतिथि महोदय का अभिवादन करकर ध्वनि पेश किया गया। मुख्य अतिथि महोदय ने भी मुस्कुराकर अभिवादन स्वीकार किया। आज के इस दीक्षांत परेड समारोह के मुख्य अतिथि श्री दयाशंकर उप महानिरीक्षक मध्य क्षेत्र भिलाई है। आप 4 सितंबर 1995 को इस बल में सहायक कमांडेंट के रूप में शामिल हुए,
बुनियादी प्रशिक्षण के उपरांत आपने प्रारंभिक तैनाती के दौरान अनुशासन और कार्य कुशलता का परिचय देते हुए केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल की कई महत्वपूर्ण इकाइयों में अपनी सेवाएं प्रदान की। इन इकाइयों में बंदरगाह एवं हवाई अड्डे शामिल हैं। गाजियाबाद के बटालियन कमांडर के रूप में रहते हुए व आपके मार्गदर्शन में बल ने गणतंत्र दिवस परेड 2020 एवं 2022 में भाग लिया तथा दोनों बार बेस्ट मार्चिंग कंटिजेंट का पुरस्कार हासिल करने का गौरव प्राप्त किया। इसके अलावा गाजियाबाद निशा हैदराबाद तथा आरडीसी भिलाई ने आयोजित सफल आयोजन में आपका अनुभव एवं मार्गदर्शन निर्णायक रहा। आपने सीडीसी दलों के कैंप कमांडर के रूप में भी अपनी सेवाएं प्रदान की। परेड का निरीक्षण करने के उपरांत निरीक्षण वाहन मंथर गति से चलते हुए सलामी मंच की ओर अग्रसर। दर्शकों ने पुनः मुख्य अतिथि महोदय का अभिवादन करतल ध्वनि से किया। Thank you.
निरीक्षक का दौर संपन्न कर मुख्य अतिथि महोदय पुनः मंच पर पधार चुके हैं। सैल्यूट कर मुख्य अतिथि महोदय का आभार व्यक्त किया तथा शपथ की कार्रवाई शुरू करने की अनुमति लेने के पश्चात अपने निर्धारित स्थान की ओर अग्रसर। सभी सम्मानीय अतिथिगणों से अनुरोध है कि राष्ट्रीय ध्वज टोली के आगमन के समय कृपया सावधान मुद्रा में खड़े होकर तथा उपाधिधारी सैल्यूट देकर राष्ट्रीय ध्वज का सम्मान करें। Ladies and gentlemen, you are requested to stand up in honor of national flag and those in uniform may please salute and pay respect when the parade presents national salute to the national flag. Rashtriya Dhwaj Tole! मैदान की बाईं ओर से राष्ट्रीय ध्वज टोली का आगमन होता हुआ by the then Prime Minister.
After the Nishan Spur, Shri Manish Kumar Rai, Senior Commanding RTC Bhilai, will administer the oath of affirmation to the trainees regarding faithfulness and true allegiance to the Constitution of India. Ladies and gentlemen, you are requested to stand up in honor of National Flag, and those in uniform may please salute and pay respect when the parade today present national salute to the National Flag. Hey!
अपने देश एवं संविधान के प्रति वफादारी, कर्तव्य निष्ठा व ईमानदारी। आज से ये प्रशिक्षणार्थी प्रतिबद्ध है कि ये अपने कर्तव्य का पालन ईमानदारी, सच्ची निष्ठा एवं निष्पक्षता पूर्वक करें। शपथ का दौर पूर्ण हो जाने के बाद अब बारी है अपने दक्षता कौशल और शासन के साथ साथ 24 सप्ताह में की गई सिखलाई का निचोड़ दिखाने की। परेड कमांडर के आदेश पर पूरी परेड जोश और उल्लास के साथ प्लाटूनों के कॉलम से आगे बढ़ रही है, जहां से पूरी परेड मुख्य अतिथि महोदय का अभिवादन करते हुए धीरे एवं तेज चाल से सलामी मंच के सामने से गुजरेगी। भारत के जवान की धुन पर अब परेड कंपनियां दूर प्राचीर के सामने से गुजर रही है। अपनी सीखी हुई दृढ़ संचालन की एक छोटी सी झलक प्रस्तुत करने के लिए आकर्षक एवं सुसज्जित किले के प्राचीर की पृष्ठभूमि में इस प्रशिक्षण केंद्र द्वारा प्रशिक्षित ये आरक्षक प्रशिक्षणार्थी खून परे कदम से कदम और कंधे से कंधा मिलाते हुए बढ़ी चली आ रही है। अपने और आत्मविश्वास का परिचय देते हुए अब नया रक्त लेकर उत्साह चल पड़ा है, अब नया रक्त लेकर उत्साह चल पड़ा है, वर्षा भी पुरुष की बाहर चल पड़ा है, वह देव एक उजली सी राह चल पड़ा है, अब नया रक्त लेकर चल पड़ा है। इनका आत्मविश्वास और आंखों में झलकता उत्साह देखते ही बनता है। ये दिल प्रतिज्ञा है हर चुनौती का सामना पूरे जोश और साहस से करेंगे और केंद्रीय अग्नि सुरक्षा बल का नाम ऊंचा करेंगे। चाल से चलती हुई परे मुख्य अतिथि महोदय के अभिनंदन हेतु अग्रम में सबसे आगे है आज इस परे की परे कमांडर महिला आरक्षक वर्षा सभा के भी पीछे परे महिला आरक्षक
आखिरी नंबर 8 जिन्होंने मुख्य अतिथि महोदय का अभिवादन सहयोग से किया। के जोश को देखकर मुझे राजधारी सिंह जिंदल की कुछ पंक्तियां याद आ जाती हैं। जाग रहे हम वीर जवान, जाग रहे हम वीर जवान, जियो जियो है हिंदुस्तान। हम इंतजार की नई किरण है, हम जिनके आलोक नवर है, हम नवीन भारत के सैनिक, धीर वीर गंभीर रतन, हम शहरी हिमाचली के पूर्वी स्वर्ग से लेते हैं, हम साथी दूत गंगी के खास सभी को देते हैं, वीर तुमानी आंखों के हम नवी उजियारे हैं, गंगा यमुना कुंभ महासागर की हम रखवाले हैं, तन मन धन सुख पर कुर्बा, तन मन धन सुख पर कुर्बा, जियो जियो है हिंदुस्तान, जियो जियो है हिंदुस्तान। Having heavily demonstrated its ever-developing professionalism, I
आगे आने से पहले परेड कमांडर अपनी परेड को सजाते हुए
Our parade is marching forward in the new order. अतिथिगणों एवं भद्रजनों से मेरा अनुरोध है कि सीएसएफ गान बजाए जाने के समय अपने स्थान पर खड़े होकर सीएसएफ गान का सम्मान करें। प्यारा हमारा देश है, देश की रक्षा करें अपना यही उद्देश्य है, अपना यही संदेश है। सचेत है हम जहाँ तैनात है, हम निगाह रखे हुए दिन रात है, देश में जो है सुरक्षा के लिए हम उसी कानून के तो हाथ है। तीर से भी तेज रखते हैं नजर, हमको रहती है हर एक पल की खबर, हर घड़ी रहते हैं हम ये ठान कर, आज हम आधे देश पर। देश की रक्षा हमारा धर्म है, देश की रक्षा हमारा धर्म है। May I now request Shri Manish Kumar Rai, Senior Commandant RTC Bhilai, to kindly present the course report for the Constable Tradesman Badge. Respected Senior Commandant Sir. आज के हमारे इस कार्यक्रम के मुख्य अतिथि आदरणीय श्री दयाशंकर उप महानिरीक्षक मध्य क्षेत्र मुख्यालय भिलाई गणमान्य अतिथिगण साथियों देवियों एवं सज्जनों, मैं सीएसएफ आरटीसी के समस्त स्टाफ व प्रशिक्षणार्थियों की ओर से आप सभी का इस प्रांगण में हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूं। महोदय, आपकी उपस्थिति में इस दीक्षांत समारोह के परेड को ऊर्जामय एवं स्मरणीय बना दिया है। संपूर्ण आरटीसी परिवार माननीय मुख्य अतिथि महोदय की मौजूदगी को स्वयं को गौरवान्वित महसूस कर रहा है। महोदय, विदित है कि वर्ष 1975 में स्थापित इस क्षेत्रीय प्रशिक्षण केंद्र को केंद्रीय औद्योगिक सुरक्षा बल के प्रथम क्षेत्रीय प्रशिक्षण केंद्र होने का गौरव प्राप्त है। अपने प्रशिक्षण की गुणवत्ता तथा स्तर को बनाए रखते हुए अब तक कुल 34,057 आरक्षक पद के लिए भर्ती किए गए प्रशिक्षणार्थियों को बुनियादी प्रशिक्षण देने का इस केंद्र को गौरव प्राप्त है। इसी क्रम में इस आरटीसी भिलाई द्वारा और बैच आरक्षक ट्रेडमैन के कुल 247 प्रशिक्षणार्थियों को प्रशिक्षण दिया गया। महोदय, आज के इस दीक्षांत परेड समारोह में भाग लेने वाले प्रशिक्षणार्थी विभिन्न जातियों धर्मों सभ्यताओं और संस्कृतियों के कुटुंब के रूप में भारत के विभिन्न राज्यों से आए हैं। आज पाकव घूमने वाले
इन 243 जवानों ने अनेकों जवान उच्च स्तर की शैक्षणिक योग्यताएं रखे हैं, जिसमें स्नातक एवं प्रस्नातक की उपाधि धारण जवान की तकलीफ है। महोदय, इन प्रशासियों ने 26 फरवरी 2004 को अपना प्रशिक्षण आरंभ किया। महोदय, इसके 24 सप्ताह के प्रशिक्षण के दौरान इन्हें औद्योगिक एवं आंतरिक सुरक्षा के लगातार विभिन्न विषयों में जैसे मेजर एक्ट, माइनर एक्ट, मानव अधिकार, एयरपोर्ट सिक्योरिटी, वीआईपी सिक्योरिटी, आपदा प्रबंधन, फायर फाइटिंग, कम्युनिकेशन स्किल इत्यादि विषयों की जानकारी दी गई है। महोदय, आउटडोर प्रशिक्षण में इन्हें गहन शारीरिक प्रशिक्षण के अतिरिक्त फील्ड क्राफ्ट, गरो मागा और विभिन्न आधुनिक हथियारों जैसे इंसास राइफल, LMG, AK-47 एवं ग्रेनेड का प्रशिक्षण प्रदान किया गया है, ताकि नक्सलवाद, उग्रवाद एवं आतंकवाद प्रभावित क्षेत्रों में भी ये अपने कर्तव्यों का निर्वहन प्रभावी ढंग से कर सके। इस अवसर पर माननीय मुख्य अतिथि महोदय को यह विश्वास दिलाना चाहता हूँ कि इन प्रशिक्षणार्थियों को विभिन्न परिस्थितियों में कर्तव्य निर्वहन करने का प्रशिक्षण प्रदान किया गया है और अब ये जवान देश के सम्मुख आने वाली प्रत्येक सुरक्षा चुनौती का सामना करने में सक्षम है। मैं पूर्ण विश्वास के साथ यह बता सकता हूँ कि ये सुप्रशिक्षित बल सदस्य अपने संगठन का देश का नाम रोशन करेंगे। मैं इन नए आरक्षक ट्रेड्समैन को उनका प्रशिक्षण सफलतापूर्वक संपन्न करने के लिए हार्दिक बधाई देता हूँ तथा आदरणीय मुख्य अतिथि महोदय का हृदय से आभार प्रकट करता हूँ कि उन्होंने अपना बहुमूल्य समय दिया और इस कार्यक्रम के लिए मुख्य अतिथि होना स्वीकार किया, इस कार्यक्रम की शोभा को बढ़ाया। साथ ही मैं यहाँ उपस्थित सभी माननीय अतिथियों, मीडिया के प्रतिनिधियों, पास आउट हो रहे आरक्षक के परिजनों व सभी सहयोगियों का आभार व्यक्त करता हूँ, जिनकी उपस्थिति व सहयोग ने आज के दीक्षांत समारोह को सफल बनाने में हमारा सहयोग किया। अंत में आप सबका बहुत बहुत कृतज्ञतापूर्वक आभार। जय जय जिया। थैंक यू सर। और अब बारी है उन कर्मठ प्रशिक्षणार्थियों को पुरस्कार से नवाजे जाने की, जिन्होंने प्रशिक्षण के विभिन्न विधाओं में उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हुए संपूर्ण बैच में प्रथम स्थान प्राप्त किया। और अब परेड कमांडर के आदेश पर विभिन्न क्षेत्रों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करने वाले प्रशिक्षणार्थी लाइन बाइन की कार्रवाई कर रहे हैं। पुरस्कार विजेता सदैव कदमों से सलामी मंच की ओर आगे बढ़ते हुए इनके उन्नत ललाट तथा सदैव कदम इनके अंदर के जोश का परिचय दे रहे हैं। ये प्राप्त करने जा रहे हैं पिछले 24 सप्ताहों में किए गए परिश्रमों का फल। इन्होंने प्रशिक्षण में विभिन्न विषयों में अपनी निष्ठा, कड़ी मेहनत व लगन से उत्कृष्ट प्रदर्शन कर अपना स्थान सर्वोपरि बनाया है। May I now request today chief guest of the occasion to present the best trainees of the batch with trophies, and also request Sri Manish Kumar Rajshri, senior commandant RTC Bhilai, to kindly escort our chief guest. आरक्षक ट्रेड्समैन धनंजय बिदारी चांदमारी में उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हुए संपूर्ण बैच में प्रथम रहे। मुख्य अतिथि महोदय से फायरिंग बेस्ट की ट्रॉफी ग्रहण करेंगे आरक्षक ट्रेड्समैन धनंजय बिदारी।
बुलंदियां सजदा करें, बुलंदियां सजदा करें, रौनके आबाद हो। अव्वल रहे तू सदा, अव्वल रहे तू सदा, हर शख्स तेरे बाद हो। Constable Trade Man B. Shivaji, the best trainee in Indore. He was adjudged the best trainee Indore. Constable Tradesman B. Shivaji. आरक्षक ट्रेडमैन बावा वर्षा बाह्य विषयों में उत्कृष्ट प्रदर्शन करते हुए संपूर्ण बैच में प्रथम रही तथा इस भव्य परेड की परेड कमांडर होने का गौरव भी हासिल किया। मुख्य अतिथि महोदय से आउटडोर बेस का पुरस्कार ग्रहण करेंगे महिला आरक्षक ट्रेडमैन बावा वर्षा। Constable Tradesman Manoj Kumar Das, the best trainee in all round. He secured 70% marks and was adjudged the best trainee in all round. Constable Tradesman Manoj Kumar Das. Thank you, sir. चूम लेते हैं चलकर मंजिल अगर मुसाफिर अपनी हिम्मत ना हारे। जी हाँ, सफलता एक क्षण मात्र नहीं है, यह तो श्रृंखलाओं की एक कड़ी है जिसमें निरंतर नई कड़ियां जुड़ते रहने से ही यह जीवन प्रवाहमान है और आज ये बाल सदस्य भी उसी धारा प्रवाह का हिस्सा बन गए हैं। हम भी इन कर्मण प्रशिक्षणार्थियों की सफलता की कामना के साथ साथ इनसे यह अपेक्षा करते हैं कि
देश एवं बल को नई ऊंचाइयों पर ले जाएंगे। May we now request the chief guest of the occasion, Shri Dayashankar, Deputy Inspector General. To kindly address the new member of COSF and bestow blessing upon them. Respected Honorable Chief Guest. मनीष कुमार राय, वरिष्ठ कमांडेंट और उपप्राचार्य सीआईएसएफ आरटीसी भिलाई, यहाँ उपस्थित गणमान्य अतिथिगण, पत्रकार बंधुओं, देवियों एवं सज्जनों, सर्वप्रथम मैं आज पास आउट होने वाले इन बहादुर जवानों को इनका प्रशिक्षण सफलतापूर्वक संपन्न करने के लिए हार्दिक बधाई देता हूँ। क्षेत्रीय प्रशिक्षण केंद्र भिलाई के प्राकृतिक एवं साफ सुथरे परिसर, बेहतर प्रशिक्षण सुविधाएं व यहां दिए जा रहे प्रशिक्षण के उच्च स्तर को देखकर मुझे अत्यधिक खुशी हो रही है। मुझे यह कहते हुए अपार हर्ष हो रहा है कि इन प्रशिक्षणार्थियों ने 24 सप्ताह की ट्रेनिंग के दौरान जो प्रशिक्षण प्राप्त किया है उसकी एक बेहद ही उत्कृष्ट एवं सम्मोहक झलक हमें आज देखने को मिली। मैं इस प्रशिक्षण केंद्र के सभी अधिकारियों एवं कर्मचारियों द्वारा इस उच्च कोटि का प्रशिक्षण प्रदान करने के लिए किए गए अथक व अनवरत प्रयासों की सराहना करता हूं। साथ ही मैं यह आशा करता हूं कि पास आउट होने वाले ये सभी आरक्षक प्रशिक्षणार्थी सीआईएसएफ को न केवल अधिक मजबूत बनाएंगे अपितु तो राष्ट्र की सुरक्षा में अपना भरपूर योगदान देंगे। साथियों, समय के साथ साथ हमारे देश ने हर दिशा में शानदार प्रगति की है। यद्यपि हमारे सकल घरेलू उत्पाद में वृद्धि विश्व में सर्वमान्य है, तथापि विकास की इस दर को तीव्र गति से बढ़ाने के लिए इंफ्रास्ट्रक्चर में और अधिक सुधार करने और विकसित करने की आवश्यकता है। विकास तथा निवेश को सुनिश्चित करने के लिए सुरक्षित वातावरण बनाए रखना प्रथम तथा प्रमुख बुनियादी आवश्यकता है। जबकि कुछ विरोधी तत्व देश में असुरक्षा तथा अस्थिरता का वातावरण तैयार करना चाहते हैं, ऐसे में सीआईएसएफ की भूमिका और भी महत्वपूर्ण हो जाती है। विगत वर्षों में सीआईएसएफ ने चुनौतीपूर्ण क्षेत्रों में काम कर रहे उद्योगों को सुरक्षा तथा संरक्षण प्रदान करने का सराहनीय कार्य किया है। सीआईएसएफ केवल एक वर्दीधारी बल ही नहीं है, यह देश के आर्थिक विकास को सुनिश्चित करने में अहम भूमिका निभा रहा एक गौरवशाली संगठन भी है। कर्तव्य के प्रति तत्परता एवं समर्पण के कारण ही विश्व के अपने तरीके के इस अनूठे बल को अंतर्राष्ट्रीय स्तर की पहचान मिली है। भारत सरकार द्वारा देश के हवाई अड्डों, परमाणु ऊर्जा, स्पेस एवं डीएमआरसी जैसे अति संवेदनशील संस्थानों की सुरक्षा के साथ साथ निजी क्षेत्र के उद्यमों की सुरक्षा जैसी अनेक जिम्मेदारी सीआईएसएफ को सौंपी गई है। आज यह बल देश के सभी महत्वपूर्ण हवाई अड्डों एवं बंदरगाहों को सुरक्षा प्रदान कर रहा है। मुझे यह कहते हुए अत्यंत हर्ष हो रहा है कि भारत सरकार द्वारा प्रदत्त समस्त उत्तरदायित्वों को सीआईएसएफ द्वारा पूर्ण पेशेवर कुशलता के साथ निभाया जा रहा है। आपको जानकर आश्चर्य होगा कि यह बल आम नागरिकों के संपर्क में लगातार रहने वाला यानी लार्जेस्ट पब्लिक इंटरफेस वाला बल है। केवल दिल्ली मेट्रो रेल इकाई में सीआईएसएफ के बल सदस्य प्रतिदिन 50 से 60 लाख यात्रियों की सुरक्षा जांच करते हैं, जबकि विभिन्न हवाई अड्डों पर प्रतिदिन लगभग 8 लाख से अधिक यात्रियों की सुरक्षा सुनिश्चित की जा रही है। ऐसे बल से जुड़ना इन नए प्रशिक्षणार्थियों के लिए गर्व का विषय है। आज पास आउट हो रहे इन प्रशिक्षणार्थियों को मैं बताना चाहूंगा
कि वे अपने कर्तव्य का निष्पादन दृढ़ता के साथ विनम्रता के सिद्धांत पर करें। दीक्षांत परेड एक जवान के जीवन का अत्यंत महत्वपूर्ण अवसर होता है, जो इनके जीवन के एक चरण की समाप्ति एवं दूसरे चरण के शुभारंभ का सूचक है। इस परेड के बाद दीक्षांत होकर आप कर्तव्य के क्षेत्र में प्रवेश कर जाएंगे। आप सभी जवानों को इस बात की खुशी और गर्व होना चाहिए कि आज आप एक ऐसे अनुशासित बल के सदस्य बन गए हैं जिसकी अलग पहचान है और जो फोर्स ऑफ द फ्यूचर है, अर्थात जिसको भविष्य में एक महत्वपूर्ण बल के रूप में देखा जा रहा है। अंत में मैं आप सभी को उज्जवल भविष्य की कामना करता हूं तथा एक बार पुनः आप सभी को प्रशिक्षित आरक्षक बनने के अवसर पर हार्दिक बधाई देता हूं। साथ ही यहां आए आपके परिजनों को भी बधाई देता हूं, क्योंकि आपके माध्यम से उन्हें भी राष्ट्र की सेवा में जुड़ने का महत्वपूर्ण अवसर मिला है। मैं अंत में आप सबके प्रगतिमय व सुखद जीवन की मंगल कामना करता हूं। जय हिंद। थैंक यू सर। मे आई नाउ रिक्वेस्ट श्री मनीष कुमार राय, सीनियर कमांडेंट आरटीसी भिलाई, टू प्रेजेंट स्मॉल मोमेंटो एज टोकन ऑफ आवर रिगार्ड एंड ग्रेटिट्यूड टू आवर चीफ गेस्ट। Thank you, sir. Aman. और अब बारी है इस दीक्षांत परेड समारोह की अंतिम कड़ी के रूप में निष्क्रम। इस समय परेड कमांडर माननीय मुख्य अतिथि महोदय से निष्क्रमण की अनुमति लेने हेतु चुस्ते एवं सदे हुए कदमों से सलामी मंच की ओर अग्रसर। निष्क्रमण की अनुमति लेने के पश्चात परेड कमांडर पुनः सदैव कदमों से निर्धारित स्थान की ओर। और अब दीक्षांत परेड का दिल को छू लेने वाला एक और मुख्य आकर्षण पील ऑफ यानी कि अंतिम पद की प्रक्रिया। प्रशिक्षणार्थियों के बुनियादी प्रशिक्षण की आखिरी कड़ी इस अंतिम दहलीज को पार करते ही ये आरक्षक अपने कर्तव्य पर पदस्थापित हो जाएंगे। हम इन शब्दों से इन आरक्षकों के उज्जवल भविष्य और कामयाबी की
मनोकामना करते हैं। छिलके उठते जा रहे, छिलके उठते जा रहे, नया अंगू मुख निकलाने को है। यह जीव तरुण सिमट रहा, यह जीव तरुण सिमट रहा, आकाश नया आने को है। Now the parade is speeding off in slow march towards the die. Ready, up! They march with their head high, with demobilizing lines echoing in their heart. If I die in combat zone, box me up, ship me home. Pin my medals upon my chest and send me home. I did my best. And tell my sister, do not cry, because I am a soldier born to die. हम मुबारकबाद देते हैं सभी नौ आरक्षकों को जिन्होंने आज देश सेवा की कसम ली। आशा ही नहीं बल्कि पूर्ण विश्वास है कि अभी कुछ ही क्षण पहले हम सभी को तथा अपने प्यारे राष्ट्रध्वज को साक्षी मानकर कर्तव्य और ईमानदारी की जो शपथ ली है उसे लिए पूरी तरह अमल मिलाकर अपने देश शिक्षा समारोह के अंत के ये पल और इसका यह रोमांच किसी भी प्रतिशिलाशी द्वारा अपने जीवन में बड़ी से बड़ी उपलब्धियों को हासिल करने पर भी छुलाया नहीं जा सकता। इस समय इनके मन में उठने वाली भावना उत्साह कुछ कर गुजरने की क्या को हम समझ सकते हैं। मंजिलों को पारी लेते हैं वो कलम, मंजिलों को पारी लेते हैं वो कलम, जो उठते हैं आसानी से मुश्किलों को। साड़ी परेड की माटी प्रत्येक प्रतिष्ठाचों के रंग में सवाई हुई है। इस तरह ये कदमी इस मैदान को भुला नहीं पाएंगे। दीक्षा परेड में हिस्सा ले रहे जवान इस रणभूमि की कभी भूल नहीं पाएंगे। महोदय, परेड समाप्ति के बाद अब बारी है कार्यक्रम के मुख्य आकर्षण बैंड डिस्प्ले की। बैंड डिस्प्ले जिसे सीएएसएफ के 14 सदस्य बैंड डिस्प्ले के द्वारा आपके समक्ष प्रस्तुत किया जाएगा। इस बैंड डिस्प्ले का नेतृत्व कर रहे हैं सहायक उप निरीक्षक बैट्समैन सरवन कुमार। सलामी मंच की ओर अग्रसर होते हुए आपके समक्ष सीआईएसएफ का यह बैंड दस्ता एक मनमोहक बैंड डिस्प्ले का प्रदर्शन करते हुए बैंड दस्ते के द्वारा आपके साथ समक्ष भी प्रस्तुत किया जा रहा है।
एक सेकंड बैटरी स्विच करने दे मेरे को। टेस्ट करने कैमरे का वो हॉली लाइट का कुछ प्रॉब्लम कर रहा था। मैंने सामान बदल दिया हुआ था। ये वाला जगह तो क्या आपका खाली बेहद मन मोहने वाली प्रस्तुति यहाँ पर सीएसएफ के स्पैड दस्ते द्वारा द्वारा तैयार किया गया है। यह नवयुवक आरक्षक विभिन्न विधाओं में पिछले 24 सप्ताह में की गई अपनी सिखलाई का निचोड़ दिखाने के लिए आपके समक्ष प्रस्तुत होंगे। अपनी क्षमताओं का प्रदर्शन कर यह बल सदस्य ना केवल गहन प्रशिक्षण के कारण अपनी प्रखर और मानसिक शारीरिक क्षमताओं का एक जीवंत नमूना पेश करेंगे, बल्कि उनके प्रदर्शनों का पहनापन, उनकी फुर्ती, उनकी चुस्ती एवं अद्भुत सामंजस्य इस बात का भी परिचायक होगा कि इस प्रशिक्षण केंद्र के प्रशिक्षकों ने कुछ सप्ताह पहले आए हुए इन प्रशिक्षणार्थियों में एक सैनिक की प्राण प्रतिष्ठा करने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ी है। तो चलिए साक्षी बनते हैं फौलादी और मजबूत इरादों वाले इन रण बाकुलों के प्रदर्शन की कड़ी में, और आपके समक्ष पहला डिमॉन्स्ट्रेशन प्रस्तुत है, साइलेंट ड्रिल। भाई लाइव डेमोंस्ट्रेशन ये तो भी इधर ही चलो नहीं होते थे वो आए होगा अंदर में पलटा से साइलेंट ड्रिल डेमो। इस साइलेंट ड्रिल डेमो के में कुल 83 बैच के कांस्टेबल जीडी बैच के 36 प्रशिक्षण भाग ले रहे हैं। किले के दुर्ग प्राचीर के सामने से मैदान में दाखिल होते हुए यह प्रशिक्षणार्थी, इस डेमो का मुख्य उद्देश्य मानसिक एवं शारीरिक तौर पर सामंजस्य और तालमेल पैदा करना होता है तथा मन का बल का मनोबल बढ़ाने के उद्देश्य से दिया जाता है। इस डेमो को कवायद के उप निरीक्षक कार्यपालक वी सागर वर्मा के नेतृत्व में और कवायद के प्रशिक्षक प्रधान आरक्षक आरपी राव व आरक्षक जीडी प्रवीण कुमार के कठिन परिश्रम द्वारा आरक्षक जीडी बैच के 36 प्रशिक्षणार्थियों के द्वारा साइलेंट एक्सरसाइज तैयार किया गया है।
अनुशासन की बुनियाद कवायद प्रशिक्षण के शिक्षा पर प्रस्तुति के बाद प्रदर्शन की श्रृंखला में अगली प्रस्तुति क्रोमागा एक मिक्स मार्शल आर्ट है जो कि वास्तविक युद्ध स्थिति रियल वॉर सिचुएशन पर आधारित है जिसका अर्थ है कॉन्टैक्ट कॉम्बैट या गुत्थम गुत्थे की लड़ाई। क्रोमागा एक आत्मरक्षा प्रणाली है जिसे इजराइल सेना के लिए 1948 में विकसित किया गया था जो तेजी से और प्रभावी ढंग से खतरों से निपटने के लिए व्यवहारिक और कुशल तकनीकों पर केंद्रित है। क्रोमागा का उद्देश्य है नो रूल ओनली गोल। इस प्रस्तुति को तैयार किया है CDIM के साहू और उनके सहयोगी CDIM का इस प्रस्तुति में इंटर बैंड कॉस्मिक जीनी बैंड के प्रशिक्षणार्थी द्वारा एक बेहतरीन नजारा आपके सामने प्रस्तुत किया जा रहा है। अनुमति प्रदान कर सुमन थैंक सुमन एक हिब्रू शब्द है जिसका मतलब एक दूसरे को सम्मान देना। फाइटिंग स्टैंड का मतलब दुश्मन से लड़ने के लिए तैयार होना। बेसिक फाइटिंग मूवमेंट बाद अब अगला प्रदर्शन है
के बेहतरीन प्रस्तुति के बाद अब अगले प्रदर्शन की अगली कड़ी में है इंडिविजुअल टाइल्स ब्रेक।
के समक्ष प्रस्तुत होने आ रहा है डब्ल्यूटी विंग्स द्वारा तैयार किया गया रूम इंटरवेंशन डेमो, जिसे उप निरीक्षक कार्यपालक पीके प्रजापति के नेतृत्व में तैयार किया गया है तथा सहायक उप निरीक्षक कार्यपालक आर के दुबे, प्रधान आरक्षक सुनय कोनार, प्रधान आरक्षक जाधव बीवी, आरक्षक जीडी बैरागी आरसी और आरक्षक जीडी इंद्रो तथा आरक्षक जीडी रजनीश शौर्य के अथक प्रश्नों में के द्वारा तैयार किया गया है। इस डेमो का उद्देश्य किसी भी भवन में घुसे हुए आतंकियों को बर्बाद करना है। इस डेमो में ड्राइवर बैच के कुल 60 प्रशिक्षणार्थी भाग ले रहे हैं। महोदय, इस डेमो के दौरान दिखाया जाएगा कि कुछ नक्सली के द्वारा प्लांट के एडम बिल्डिंग के कर्मचारियों को बंदी बना लिया जाता है और सीआरटी के जवान के द्वारा किस प्रकार कर्मचारियों को नक्सलियों से बचाया जाता है। महोदय, इस डेमो में भाग ले रहे पार्टियों का विवरण इस प्रकार है। नक्सल पार्टी, प्लांट कर्मचारी पार्टी, सीआरटी हिट पार्टी एंड रिजर्व पार्टी। मैं आप सबका ध्यान मैदान के बीच में ले जाना चाहूंगा, जहां प्लांट के कर्मचारी एडम बिल्डिंग के सामने दैनिक कार्य कर रहे हैं। वहां पर कोई भी सीआईएसएफ का स्टैटिक पोस्ट नहीं है। एडम बिल्डिंग के बाहर प्लांट के निजी सुरक्षा कर्मी तैनात हैं। मैं अब आप सबका ध्यान मंच के दोनों तरफ लेकर जाना चाहूंगा, जहां से कुछ हथियारबंद नक्सली सिविल ड्रेस में रेखी कर और खतरनाक इरादे से एडम बिल्डिंग की तरफ भटते हुए नजर आ रहे हैं। नक्सली एडम बिल्डिंग के सामने पहुंचते हुए जहां पर आप देख सकते हैं, वह नक्सली निजी सुरक्षा कर्मी के साथ कुछ बातचीत करते हुए दिखाई दे रहा है। तभी पीछे से नक्सली द्वारा चाकू से सुरक्षा कर्मी के ऊपर हमला कर दिया जाता है। इस दौरान के एक कर्मचारी द्वारा सीएसएफ कंट्रोल रूम को इसकी सूचना दी जाती है। कंट्रोल रूम ऑफिशियल अलर्ट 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 कोर्डेड एक्टिविटीज, आई रिपीट कोर्डेड एक्टिविटीज, ट्रेनिंग ऑफ मतलब का रेडी करो, सेल्स को बॉर्डर में कंफाइन करो, रेशो को रिइंफोर्स करने के लिए कवच जुड़ लो। सूचना मिलते ही कंट्रोल रूम एक्टिव हो जाता है और तुरंत सीआरटी टीम और क्यूआरटी टीम को इसकी सूचना देता है। साथ ही कंट्रोल रूम सभी ड्यूटी पोस्ट को अलर्ट भी करता है। क्यूआरटी टीम को सूचना मिलते ही क्यूआरटी टीम एडम बिल्डिंग की तरफ रवाना हो जाती है। Oh, God.
सीआरडी टीम वापस से टेक्निकल मूवमेंट अपनाते हुए एडम बिल्डिंग की तरफ रवाना हो जाती है। जाबाज कमांडो द्वारा नक्सलियों से कर्मचारियों को सफलतापूर्वक बचाने के बाद सुरक्षा टीम जगह लेकर आगे की कार्रवाई करती नजर आ रही है। दोनों ही टीम बिल्डिंग के दोनों तरफ से अब टेक्निकल मूवमेंट करते हुए बाहर निकलती हुई के बाद प्रदर्शन की श्रृंखला की कड़ी में अगली प्रस्तुति वंदे मातरम। Huh?
बीच बीच में क्यों जाता है, बीच बीच में क्यों जाता है, दूसरी जगह पता है। छाता लाया पूरा था, तभी तो मांगा ना छाता वाता क्या क्या लाया भाई, सब लगा गया नहीं लगा पानी के लेके आया तुमसे घर से मोटर के पिछले बार मर गया था पानी। महोदय अब आपके सामने प्रस्तुत है मन को मोह लेने वाला शारीरिक संतुलन का अद्भुत नजारा, जिसे तैयार किया गया है PTIVR मांडवी, PTI RS भाई और PTI पाटिल विशाल द्वारा दुर्ग प्राचीर के सामने से तिरंगे के तीन रंग को दर्शाते हुए 83वें बैच आरक्षक GD एवं द्वितीय बैच आरक्षक ट्रेड्समैन के नवनियुक्त बल सदस्यों का आगमन हो रहा है। यह प्रदर्शित करेंगे वंदे मातरम की मधुर धुन पर अद्भुत तालमेल और सामंजस्य का नमूना। इस प्रस्तुति का उद्देश्य है लोगों में देश प्रेम की भावना को जागृत करना। तिरंगे के तीन रंग हमारे देश की एकता अखंडता का प्रतीक, केशरी रंग हमारे शौर्य एवं साहस का प्रतीक, सफेद रंग हमारे शांति एवं प्रेम का प्रतीक, हरा रंग हमारी समृद्धि एवं विकास का प्रतीक, अशोक चक्र का नीला रंग शांति सत्य और धर्म का प्रतीक।
वंदे मातरम की धुन पर अद्भुत तालमेल और सामंजस्य के बेहतरीन नमूने के साथ ही प्रदर्शन की श्रृंखला का यही समापन होता है। महोदय, आपके समक्ष अभी अभी विभिन्न प्रस्तुतियां प्रस्तुत की गई, इन्हें तैयार करने में इस प्रशिक्षण केंद्र के वरिष्ठ अधिकारीगण तथा सभी प्रशिक्षकों का अथक परिश्रम शामिल है, जिससे कच्ची माटी के रूप में यहां आए यह प्रशिक्षणार्थियों को फौलाद का रूप मिला। प्रशिक्षणार्थियों को पूरे आरटीसी भलाई के लिए आपका मुख्य अतिथि के रूप में सानिध्य एवं आशीर्वाद प्राप्त होना न केवल गर्व का क्षण है अपितु स्मरणीय भी है। अब आपसे अनुरोध है कि आज के इन रोमांचक पलों को स्मृति चिन्ह स्वरूप चित संचित करने हेतु आज के इस दीक्षांत पड़े समारोह के पुरस्कार विजेताओं तथा आरटीसी परिवार के वरिष्ठ अधिकारियों तथा परिषदों के साथ फोटोग्राफी का अवसर प्रदान कर अनुग्रहित करने की कृपा करें। पीछे धन्यवाद महोदय। परेड समारोह समापन की इस क्षण में मैं उप निरीक्षक कार्यपालक अतुल कुमार, अपनी सहायक उद्घोषिता महिला उप निरीक्षक कार्यपालक सुनीता टोपो के साथ इस आरटीसी के समस्त राजपत्रित अधिकारीगण एवं आरटीसी में पदस्थ